वेलकम टू माय न्यूट्रिशियस रेसिपीज़। मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर 2 चम्मच घी लिया है एक पैन में। अब घी गर्म होने पर हम उसमें डाल देंगे 1 लौंग, 1 काली मिर्च। अगर आपके पास में दालचीनी का पाउडर नहीं है तो आप छोटा सा पीस इसमें से करके उसमें भी डाल सकते हैं। उसके बाद में हम उसमें डाल देते हैं 1 चम्मच बाजरे का आटा। ये देखिए, अब हमें इसे रोस्ट करना है क्योंकि हम ये सर्दियों के लिए बना रहे हैं, तो इसमें हमने घी ज़्यादा डाला है और आटा कम लिया है। काफ़ी ताकत आती है इसे पीने से। जब ये एकदम अच्छे से सिक जाएगा और कलर चेंज हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे 1 बोल पानी। तो ये देखिए, मैंने पानी डाल दिया है। ये जो हमने लौंग डाला है इसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें। अगर आप चाहें तो इसका भी पाउडर कर सकते हैं काली मिर्च के साथ में। अब हम इसमें डाल देते हैं आधा चम्मच इलायची पाउडर, आधा चम्मच दालचीनी का पाउडर और आधा चम्मच सौंठ। थोड़ा थोड़ा भी ले सकते हैं आप, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सेट कीजिए उसे। मैंने इलायची पाउडर इसलिए डाला है कि मुझे टेस्ट अच्छा लगता है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। अब ये देखिए, हमें एक बार बॉईल लाना है, अच्छे से उबाल आ जाए उसके बाद में हम इसमें डाल देंगे 1 चम्मच गुड़। गुड़ भी आप अपने हिसाब से थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। किसी को मीठी पसंद होती है, किसी को कम मीठी पसंद होती है। तो ये देखिए, एक बार बॉईल हो जाएगा और अच्छे से बबल्स आ जाएंगे एक बार, तो हम इसे ले लेंगे और सर्व कर देंगे। गर्मा गर्म बहुत अच्छी लगती है सर्दियों में। तो सुबह सुबह हम अगर पी लें तो उसमें हमें बहुत ही अच्छी ताकत मिलेगी, बहुत ही सेहतमंद होती है ये। अब हमारे यहाँ पर इस तरह से सर्व करते हैं तो 1 चम्मच घी ऊपर से डाल देते हैं। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप मत डालिए। तो ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है, दिखने में भी अच्छी लग रही है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।